सो है गाइज, वेलकम टू माय न्यू वॉशिंग मशीन वीडियो। सो आज हम लोग यहाँ पे जेम कंपनी की वॉशिंग मशीन का गियर बॉक्स चेंज करने आए हैं। तो यहाँ पे कस्टमर का ये कहना था कि मशीन में से आवाज़ बहुत ज़्यादा आ रही थी और हमने भी चला के देखा तो थोड़ी सी ज़्यादा नॉइस थी गियर बॉक्स में। तो इसकी वजह से हम लोग इसका गियर बॉक्स चेंज करने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको ऊपर का जो कवर आता है वो कवर खोल लेना है। उसके बाद में उसके चारों तरफ के जो पेच आते हैं वो सब खोल लेना है। और 10 नंबर का टी लेके स्पिन मोटर के ऊपर जो दो स्क्रू लगे रहते हैं, दो नट बोल्ट, वो आपको खोल लेना है। और साथ में आपको ड्रेन रबर का तार और ब्रेक का तार जरूर निकाल लेना है। याद रख के ऐसा 10 नंबर का टी वो भी थोड़ा लंबा लेना है, जो आसानी से आपको नट बोल्ट खोलने में मदद हो। और उसके बाद में जो ये बेल्ट दिख रहा है आपको, वो बेल्ट भी ज़रूर खोलना है।
और गियरबॉक्स लगने के बाद में आपको जो नीचे का पार्ट, नीचे का भाग हमने अलग किया था मशीन से, वो सीधा करके आपको उसके पेच भी वहाँ स्क्रू मार देने हैं। और ये जो स्पिन मोटर के हमने स्क्रू निकाले थे 2 नट बोल्ट, तो वो भी लगा देना है। आप ऐसे खड़ा करके भी पहले नट बोल्ट लगा सकते हो, तो इसकी वजह से जो अंदर स्पिन का ड्रम है वो सही से कभी कभार आड़े में जाता नहीं है, तो खड़ा करने के बाद में ड्रम को आप इसकी पुल्ली में डाल सकते हो, तो इससे आपको आसानी भी जाएगी ड्रम पुल्ली में फंसाने में। और उसके बाद में आप चारों तरफ के पेच कस सकते हो। जब भी आप मशीन खोलो या गियर बॉक्स डालो तो याद रखें कि स्पिन मोटर का ब्रेक और ड्रेन रबर का जो ये बेल्ट आता है उसको लगाना ना भूले, कि कभी कभार ऐसी प्रॉब्लम आ जाती है पूरी मशीन खोलने के बाद में, सब काम ओके होने के बाद में कभी कभार ब्रेक या तो ड्रेन का बेल्ट लगाने का रह जाता है, इसकी वजह से दोबारा से मशीन खोलनी पड़ती है। तो सबसे पहले आपको यही चीज़ें कंफर्म करके ये पहले लगा लेनी है, बाकी काम बाद में किया तो भी चलता है। ब्रेक और ड्रेन रबर का बेल्ट लगाने के बाद में जो आपने पेच है वो पूरे कंप्लीट होने के बाद में आप पल्सुलेटर लगा सकते हो। सो हमारा ये पूरा काम कंप्लीट होने के बाद में हम लगा रहे हैं इसमें पल्सुलेटर। तो जो पल्सुलेटर में वाइसर आता है वो पहले वाइसर लगा देना है, उसके बाद में पल्सुलेटर को ऐसे रख के दबा देना है, वो आराम से लग जाता है। और उसके बाद में पल्सुलेटर पे जो स्क्रू आता है उसको टाइट कर देना है। और जो स्क्रू के ऊपर की कैप थी वो कैप लगा देना है। सो हमारा गियर बॉक्स लग के यहाँ पे एकदम ओके है, और हमारी मशीन भी एकदम अच्छे से वर्क कर रही है। तो हमारा गियर बॉक्स लगने के बाद में हमने जो बेल्ट निकाला था वो बेल्ट लगाया है। अब भी बेल्ट लगाना ना भूले, बेल्ट गियर बॉक्स लगाने के बाद में ज़रूर लगा ले। तो अभी बेल्ट लगने के बाद में एक बार हम मशीन को पूरा ट्रायल ले लेंगे, क्या पता दोबारा से खोलना पड़े। तो अभी हमने ट्रायल लिया है मशीन का, तो मशीन एकदम ओके चल रही है, ना कोई ज़्यादा नॉइज़ है ना कुछ प्रकार का इशू है। तो इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।